हेलो दोस्तों, वेलकम टू द न्यू वीडियो। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं जा रहा हूँ जंगल, जहाँ हम करेंगे कुकिंग विद कैंपिंग। तो जो हमारी लोकेशन है वो भी बहुत बढ़िया है, हम जाके आपको दिखाएंगे सीधे वहीं पे। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपना कारवां। वहाँ पहुँचने से पहले मैं आपको जो बीच की बढ़िया लोकेशन होंगी वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो मैं निकलता हूँ अभी यहाँ से। तो दोस्तों आप मज़ा लीजिएगा हमारी इस स्पेशल वीडियो का, जहाँ हम आपको दिखाएंगे अपनी स्पेशल रेसिपी भी, जो हम बहुत स्पेशल से तैयार करेंगे वही जंगल के बीचों बीच में, जिसे देख के आपको ही मज़ा आएगा। खूब, हमें तो मज़ा आएगा ही। तो गाइस रास्ते में जा रहे थे, कुछ ठंडा पीने का मन किया तो हमने अपने लिए थम्स अप की बोतल ले ली है यहाँ पे, जो अभी ऊपर जाके पियेंगे बढ़िया से। और साथ में कुछ नमकीन भी ले ली है, क्योंकि मन कर रहा था। अभी थोड़ा धूप नहीं थी, लेकिन अब तो बादल आ चुके हैं। अपनों में क्या लगता है ना ब्रो। तो हमने अपनी कुछ किलोमीटर की राइड तो कंप्लीट कर ली है। अब कुछ छोटा सा एक ट्रैक कंप्लीट करना है, उसके बाद हम अपनी लोकेशन में पहुंच जाएंगे। तो गाइस ट्रैक काफ़ी लंबा हो गया है। हमने सोचा था छोटा ट्रैक लेंगे, लेकिन हमने लंबा ट्रैक ले लिया है। अभी चलने में ही है 40 मिनट से ऊपर हो चुका है। तो देख सकते हैं अभी धूप बढ़िया खिली हुई है, तो गर्म भी हो भी रहा है फिलहाल। लेकिन अब जब लोकेशन अच्छी मिल जाएगी तो सब गर्मी दूर हो जाएगी। तो गाइस गिरते सवरते पहुंच चुके हैं हम आज की लोकेशन पे। मैं आपको दिखाता हूँ लोकेशन। तो गाइस ये है लोकेशन, देख सकते हैं आप। तो यहाँ से सामने का नज़ारा देख सकते हैं। पूरा नीचे की तरफ एक गांव भी दिख रहा है और पूरा घना जंगल है यहाँ, देख सकते हैं आप। ऊपर चिड़ियाएँ भी उड़ रही हैं। ये है अपनी लोकेशन, जहाँ पे हम अपनी कुकिंग करेंगे, कैंपिंग करेंगे, एंजॉय करेंगे। अगर लोकेशन अच्छी लगी तो अब तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल में बने हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो गाइस देख रहे हो आप, जैसे धूप काफ़ी लगी पड़ी है, तो आगे बढ़ने से पहले, कुछ भी काम करने से पहले हम थम्स अप पियेंगे। अगर आपने थम्स अप वाले आइकन पर क्लिक नहीं किया, थम्स अप वाले आइकन पर थम्स अप वाले आइकन पर क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा। और हम इसे पीते हैं ठंडी ठंडी मस्त से, इसकी अभी बहुत ज़रूरत है यहाँ पे। दोस्तों जैसे अपना कैंप वगैरह सेट हो चुका है, अब आज हम रेसिपी जो बनाने वाले हैं वो है स्पेशल रेस्टोरेंट स्टाइल लबाबदार पनीर। जी हाँ, तो आज की रेसिपी है हमारी लबाबदार पनीर की। और उसके लिए जो हमारे पास सामान है मैं आपको दिखाता हूँ, जितने क्या क्या लाए हैं। हमारे पास ये अमूल का दूध है, ये चावल है, और ये तेल है हमारा, ये मसाले वगैरह हैं, ये मक्खन की टिक्की है, नमक वगैरह, ये सारा आज जो अपना सामान है जो एक लबाबदार पनीर बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती है वो सब है। इस पे अपना पनीर है, ये सब मसाले हैं, ये हमारा पेस्ट है, और देख सकते हैं ये प्याज वगैरह ये हमारा हो गया। बाकी इस पे होगा अपना सामान, ये शिमला मिर्च है और टमाटर है अपने पास, ये खड़ा मसाला साथ अपने पास है, ये है काजू जो इसके लिए ज़रूरी चीज़ है, ये होना ही चाहिए अपने पास, के साथ ही स्वाद आता है। इनमें चाकू वगैरह ये सब हैं, बोल्ट भी होगा, ये अपना सामान। ओके,
तो ये सब रेसिपी अपनी है, आज की सब सामान है जो रेसिपी के लिए, लबाबदार पनीर के लिए। तो देखते रहिए हमारे साथ किस तरह हम लबाबदार पनीर बनाते हैं, और आप इंजॉय कीजिएगा। कभी आपको घर में बनाने की जरूरत पड़ी तो आप हमारे वीडियो को देख कर भी बना सकते हैं। तो गैस शुरू करते हैं अपना स्पेशल लबाबदार पनीर। सबसे पहले अपना चूल्हा बना लिया हमने, यहाँ पे देख सकते हैं आप, बढ़िया चूल्हा बन चुका है यहाँ पे। और आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी 2 से 3 प्याज की। हमने यहाँ पे प्याज छील दिए हैं, मैं आपको दिखाऊँ तो इसमें 2 से 3 प्याज की और टमाटर वगैरह और 2 शिमला मिर्च हम कट करेंगे। आगे इसको काट लेते हैं, उसके बाद हम शुरू करेंगे अपना यहाँ पर बनाना। आप देखते रहिए। गाइस स्टार्ट करते हैं अपना लबाबदार पनीर। तो हमने तेल डाल लिया है, इसमें 6 से 7 टीस्पून अभी तेल डाल रखा है, उसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। अब इसमें हम पनीर फ्राई करेंगे आगे, उसके बाद अपना मसाला तैयार करेंगे, ग्रेवी तैयार करेंगे। ये लगभग आधा किलो पनीर हमने ले रखा है यहाँ पे। और स्वाद अनुसार इसमें हम अपना मिर्च वगैरह और हल्दी पाउडर वगैरह डाल लेंगे। तो अब पनीर थोड़ा ब्राउन हो चुका है तो उसे हम निकाल लेंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम खड़ा मसाला डाल देते हैं, जिसमें कुछ इलायची, तेज पत्ता और कुछ लौंग होगा, साथ में कुछ काली मिर्ची के दाने भी हैं। तो इसके बाद लहसुन की हम 8 से 10 कलियाँ डालेंगे इस पर। हमने इस पर लहसुन की 8 से 10 कलियाँ डाल दी यहाँ पे। इसके बाद प्याज डाल लेंगे अब। प्याज को ब्राउन हो देंगे, उसके बाद इसको हम टमाटर और कुछ शिमला मिर्च कटी हुई है हमारे पास, उसको डाल देंगे। चक्कू ले, इस पर डाल लेंगे अब गार्लिक पेस्ट वगैरह अपना। तो टमाटर डाल लेते हैं इस पर अपना। तो अपने स्वाद अनुसार हम यहाँ पे नमक डाल लेंगे। तो हम इसमें डाल लेंगे काजू और बादाम का, हमने काट के पूरा बना लिया इसका। 15 से 16 काजू हैं और 7 से 8 बादाम है इसके। इसके बाद इसका टेस्ट बढ़िया आएगा, ग्रेवी बनेगी। तो ग्रेवी तैयार हो चुकी है, इसे एक हम बर्तन में निकाल लेंगे आगे। तो उसके बाद फिर हम निकाल दें। तो हम लोटे पे इसको थोड़ा हिला के इसको थोड़ा ग्राइंड कर लेंगे, जिससे पतला हो जाए और इससे ग्रेवी हमारी बढ़िया बनेगी। आप घर मिक्सी से इसको बढ़िया से कर सकते हैं। अब हमने दोबारा कढ़ाई पे तेल डाल लिया है। जो हमारे पास शिमला मिर्च और टमाटर, इसको हम फ्राई करेंगे आगे। अब इसके बाद टमाटर डाल लेते हैं हम।
शिमला मिर्च डाल देते हैं हमारी जो कटी थी। इससे मस्त जो ग्रेवी बनेगी, हमारा जो पनीर बनेगा एकदम लवाबदार बनेगा। मैं बीच जंगल में तो यहाँ पे लवाबदार पनीर बनाने का जो मज़ा है वो घर में बनाने से 100 गुना 5 गुना हो चुका है। दोबारा इसको अपने स्वाद अनुसार हम नमक डाल लेंगे। हमने पहले कम डाला, सब दोबारा डाल दिया है यहाँ पे। शिमला मिर्च रेडी है। इस पर हम अपनी ग्रेवी डालेंगे जो हमने तैयार की हुई थी। ये ग्रेवी बढ़िया बनी पड़ी है। साथ में हम इसमें कश्मीरी मिर्च डाल देंगे। हम कश्मीरी लाल मिर्च दे सकते हैं, इससे जो कलर आएगा वही बढ़िया आएगा। जैसे कलर आने लग गया है मिर्च से। कश्मीरी मिर्च इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कश्मीरी मिर्च में कलर होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमारी ग्रेवी एकदम बन के रेडी है, एकदम मस्त बनी हुई है। आपको कैसी लगी ग्रेवी कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो देख सकते हैं हमने इसे मिर्च के डाल दिया है थोड़ा। तो गाइस हमारा मसाला तैयार है, ग्रेवी तैयार है। इसमें हम डाल ले रहे हैं पनीर के पीस, हमने डाल दिए हैं। तो साथ में हमने देख सकते हैं पनीर एकदम मस्त बना हुआ है। तो दोस्तों तैयार हो चुका है हमारा लवाबदार पनीर। देख सकते हैं कैसा बना हुआ है, आप बताइए हमको देख के कैसा लग रहा है आपको। देखने में तो काफ़ी खूबसूरत है, खुशबू भी काफ़ी खूबसूरत, खुशबू भी काफ़ी बढ़िया आ रही है इस पर से। देख सकते हैं ये हमारे पनीर के पीस, पूरी ग्रेवी अपनी। अब इसके बाद हम चावल। तो बताइए दोस्तों कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसे लगा हमारा लवाबदार पनीर आपको। तो बनके हमारा रेडी हो चुका है। हमने इस पर चावल डाल दिए हैं और इस पर थोड़ा ऊपर से ऑयल डाल रखा है जिससे चावल खिले खिले बने। अब इसको चढ़ा देते हैं हम चूल्हे पे, चढ़ा देते हैं हम आग पे, जिससे हमारा चावल जल्दी रेडी हो जाए। डिश बनाई नीरज ने, चावल में बनाना होगा। ओके। तो दोस्तों शाम के बज चुके हैं 6 और हम दिन में आए थे। हमारा लवाबदार पनीर और अब इसी पर लवाबदार पनीर रेडी हो रखा है। चावल हमने चूल्हे पर चढ़ा दिया है पकने के लिए। कैसा लगा आपको कमेंट करके बताइए। और ये देखिए जंगल शाम के टाइम में किस तरह दिखता है। चिड़ियाओं के चहचहाने की खूबसूरत आवाज़ और ढलते सूरज की किरणें एक अलग ही शोभा दे रही है यहाँ पे। मज़ा आ रहा है भाई। आइए दोस्तों कभी आप भी हमारे साथ कैंपिंग पे। तो अपना चावल बन के रेडी हो चुका है, इसे निकाल देते हैं, साइड रख देते हैं, अभी ठंडा होने देते हैं हम। ओके, चावल दूसरे पता चल रहा है कि चावल ही मस्त बना हुआ है, आग अपने आप जलती है। तो गाइस पनीर राइस को स्वाद बढ़ाने के लिए हमारे पास है ककड़ी। ये है पहाड़ी ककड़ी का नीचे वाला जो पोर्शन होता है, इससे कहते हैं हाइट बढ़ती है, तो नीरज को खिला देते हैं। कोई बात नहीं, हमारी हाइट काफी है। हाइट बढ़ानी हो तो खा लेंगे। नीचे वाला हिस्सा खाइए। होटल में 2 साल तक नहीं जॉब तो रंजीका सर्विस में किचन में। ओके भाई, किचन में कई बार बता दीजिए पोस्टिंग भाई को कौन सी सर एग्जीक्यूटिव सर। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा फाइनल हो चुका है। यहाँ पे मस्त से ककड़ी यहाँ पे सजी हुई है, आप देख सकते हैं। और साथ में हमारा लवाबदार एकदम रसीला पनीर, जिसे देख के ही मुँह में पानी बनता है। आपको कैसा लग रहा है देखने में बताइए ज़रूर। अब खाने की बेसब्री से तमन्ना है
उस तमन्ना को हम बहुत जल्दी पूरी करेंगे। अभी कुछ ही देर में हम स्टार्ट करने वाले खाना। और इसमें अपना चावल, ये देखें तो चावल ही बढ़िया से खिले हुए बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये देख सकते हैं आप मस्त से। अब मज़ा आएगा खाने में यहाँ पे। तो दोस्तों देख सकते हैं आप खाने की तैयारी। हमको खरी तो देख सकते हो हमने चावल और पनीर डाल दिया थाली पे, बढ़िया से सजी हुई है थाली, साथ में खीरा, सॉरी ककड़ी। तो अब खाना शुरू करते हैं। आपने शुरू कर दिया भाई, बताइए कैसा हो रहा है? बहुत टेस्टी, मज़ा आ रहा है? बहुत एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बना है। आपने भी टेस्ट कर लिया, बताइए भैया कैसा हो रहा है? बहुत बढ़िया, मज़ा आ रहा है? एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर बना है। तो हम मिलते हैं थोड़ी देर में। मैं भी टेस्ट करके दिखाता हूँ। मज़ा आ गया दोस्तों, कतई लाजवाब। तो दोस्तों खाना खा के हम हो चुके हैं रेडी और बैठे हुए कैंप के अंदर। बड़ा मज़ा आ रहा है। अभी खाना खाने के बाद जो स्वादिष्ट भोजन मिला, मतलब जो स्वादिष्ट भोजन था उसे खाने के बाद जितनी थकान थी सब दूर हो चुकी है अब। और अब बढ़िया से यहाँ पे थोड़ी देर सोते हैं, उसके बाद अपना घर को जाएंगे। बाकी पीछे भाई को नींद आने लगी है शायद, मेरे दिख नहीं रहा है क्या कहीं? ओ आसान लग गया है बेचारे को, खा इतना लिया भाई ने भी। तो दोस्तों जो रेसिपी आज हमने यहाँ बनाई है वो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा उसे खाने में। एकदम तो 2 मिनट का मौन हो जाए इसी को। और बनाए जैसे हमारी वीडियो देख के भी बना सकते हैं आप, तो बड़ा मज़ा आएगा आपको भी खाने में। काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्वादिष्ट। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय दोस्तों, ख्याल रखिए अपना।